Assalamualaikum, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। मैं हूँ अतिक अली और मेरे साथ हैं तारिक नियाज़ी। Assalamualaikum, नमस्ते, सत श्री अकाल, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों जहाँ रहें खुश रहें, माँ बाप का ख्याल करें, क्योंकि माँ बाप हैं तो सब कुछ है। आज की हमारी वीडियो है फास्टेस्ट हाइपरसोनिक क्रूज। सो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को, लेट्स स्टार्ट। ओके गाइस, तो वीडियो का टाइटल है फास्टेस्ट हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स करंटली under development missiles. There are quite a number of supersonic cruise missiles in the world today. But do you know how many hypersonic cruise missiles are currently in service? Well, the answer is nil. While few countries have started developing them and soon to be in service, these missiles can travel faster than Mach 5. This ability to travel at ultra-high velocity is the primary appeal of hypersonic missiles because it extends their range and allows them to bypass modern layered missile defenses. Let's have a look at the fastest hypersonic cruise missiles in the world which are still under development. Under development. The buzz. At number 3 is the BrahMos 2. This is a hypersonic cruise missile currently under joint development of Russia and India. The missile is named after two rivers, the Brahmaputra in India and the Moskva in Russia. It is the second of the BrahMos series of cruise missiles, and launch platform of this missile can be submarines, aircrafts and land-based mobile launchers. Details including production cost and physical dimensions of the missile are yet to be published. It is expected to be ready for testing by 2020, and the BrahMos 2 is expected to have a range of 450 to 600 kilometers and a speed of Mach 7. During the cruise stage of flight, the missile will be propelled by a scramjet air-breathing jet engine. At number 2, we have the Shaurya missile, which is a cruise missile hybrid, and actually it acts like a ballistic missile in its boot phase till it attains the height of 50 kilometers. This hypersonic surface-to-surface tactical missile is developed by the Indian Defence Research and Development Organisation for use by the Indian Air Force. The Shaurya missile is capable of carrying a payload of 1-ton conventional or nuclear warhead, and it gives the potential to strike in the short intermediate range against any adversary. It has a range of 700 kilometers and a speed of Mach 7.5. The Shaurya missile is powered with a two-stage solid-fueled rocket motor and is guided with a ring laser gyro INS Navic. And now, at the number one spot, we have the 3M22 Zircon missile. This is an anti-ship hypersonic cruise missile currently in testing by Russia. Zircon is believed to be maneuvering winged hypersonic cruise missile with a lift-generating center body. It moves at an extremely fast speed, where such high speeds would likely create a cloud of plasma around the missile, absorbing any radio waves and making the missile virtually invisible to radars. This has led to concerns that it could penetrate existing naval defense systems, and the missile's range is estimated to be 250 to 500 kilometers. It can travel at a speed of Mach 8 to Mach 9, and the Zircon missile is powered with scramjet engine. So that, guys, was the list of the hypersonic cruise missiles currently under development. Okay. जी जनाब, अंडर डेवलपमेंट है शौर्या भी और BrahMos 2। अच्छा, मुझे लगा BrahMos 2 कंप्लीट हो चुका है, शौर्या अंडर डेवलपमेंट। हमने पिछली वीडियो में एक देखा था जिसमें बात हुई थी कि कब तक होगा, कंप्लीट हो रहा है BrahMos 2 के डॉक्टर अब्दुल कलाम के, अभी उन्हें सम्मान दिया गया। वो तो है कलाम, तो वो उसमें पर डॉक्टर अब्दुल कलाम को सम्मान किया, तो उस टाइम बताया था कि अंडर प्रोसेस है। अंडर प्रोसेस तो है, लेकिन 2022 की ही थी ना डेडलाइन, तो अभी 2022 शुरू हुआ है समझो। अच्छा। अभी तो जनवरी फरवरी मार्च चल रहे हैं। अच्छा, और शौर्या भी अभी अंडर डेवलपमेंट है, और बाकी जरकॉन सबसे ज़्यादा पावरफुल, सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट। अच्छा, इसका मतलब ये है कि पिछली वीडियो में भी कॉमेंट्स आया थे कि सबसे ज़्यादा पावरफुल मिसाइल के मामले में रशिया है। रशिया के जो मिसाइल हैं उसका कोई नेमो बदल नहीं है, लेकिन काबिल गौर बात यह है कि इंडिया भी ज़्यादा पीछे नहीं है। और BrahMos जो मिसाइल है, मोबाइल आगे अच्छा मोबाइल आएगा इस नाम पे तो कैसा हो जाएगा ना, लोग कितना शौक से लेंगे। BrahMos मोबाइल अगर लाएगा इस नाम से तो लोग कितना शौक से, लोग डरेंगे, अरे फटना जाए नहीं, लोग कहेंगे मेरे पास BrahMos मोबाइल है, BrahMos मोबाइल है, पार्ट 2 है बने।
तो खैर बहरहाल कि मैं वही देख रहा था उस टाइम पे 12 मिसाइल थे जब पाकिस्तान का नाम नहीं आया था, तो अभी तो अब तीन में तो आ ही नहीं सकता था, लेकिन मैंने कहा शायद हो सकता है गलती से आ जाए। अच्छा अच्छा, ये है सुपरसोनिक मिसाइल्स, सुपरसोनिक यानी कि यानी हाई। पाकिस्तान के पास जो मिसाइल हैं उनके बारे में कहा जाता है कि वो बैलिस्टिक मिसाइल है, बैलिस्टिक क्या सही बोल रहा हूँ, बैलिस्टिक मिसाइल है जो थोड़ा सा नीचे की कैटेगरी है। नहीं सोनिक तो है, सुपरसोनिक नहीं, सुपरसोनिक कोई और है, अल्ट्रासोनिक ऐसे कुछ था शायद। हाँ बैलिस्टिक मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है। और तोतले हैं आप, यकीन करो दिल के चल तोतले हैं आप। नहीं क्या हो गया, इंग्लिश के मामले में तोतले हैं, पता नहीं हो सकता। अच्छा इंग्लिश में मैं तोतला पैदा हूँ, तोतले आप तोतले पैदा, क्या मतलब क्या वजह है पता नहीं, कुछ नहीं खपत हुई आजकल आपको, कभी नाक में कभी सर पे कभी गुद्दी में, एक दफा खुजाले खुजली वाला पाउडर लगा लें जान छोड़े, कॉलर पड़ गए खुजा खुजा के। क्या हो गया उधर नहीं, उधर देखो। खैर दोस्तों मैं सोच रहा था कि काश इसमें भी कोई पाकिस्तानी मिसाइल गलती से आ जाएगा, लेकिन नहीं आया, लेकिन नहीं आया। अच्छा पिछले दिनों एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें हमने देखा था कि इंडिया की जानिब से एक मिसाइल पाकिस्तान में आया। अच्छा अब उसका कोई चर्चा नहीं है, अब चर्चा नहीं है, अब कुछ लेन देन नहीं है। मैंने आपको हाथ में कहा था ना कि शायद चर्चा होगा आगे, मसाइल हुआ था बीच में, लेकिन वही वाली बात है ना कि वो आवाम ने न्यूज़ चैनल ने किसी ने कुछ कहा भी होगा, लेकिन वो बात आगे बढ़ती नहीं बढ़ सकती थी, उसकी बढ़ इसलिए नहीं सकती थी कि मुझे लग रहा था कि वो सारा प्लान था, ठीक है, और किसी प्लान के बगैर ये हो नहीं सकता था, जिसमें खान सर ने भी हमें डिटेल से बता दिया। फिर उसके बाद हमने जवाबी तौर पर मिसाइल उड़ाया था ना, तो वो खुद ही गिर गया था हमारे घर में, तो फिर हमने बोला इस बात को ना ही बढ़ाया जाए तो बेहतर। अब वो बात आपने वो बात जरूर करनी थी, बेइज्जती वाली खतरे का बाइस बन सकता है, हमें इस बात को रफा दफा कर देना चाहिए। अच्छा मैंने अब आज से 2-3 साल पहले मैं आपको बताऊँ कि मैंने एक वीडियो देखी थी जिसमें मिसाइल्स के हवाले से पाकिस्तान की तरक्की बताई गई थी, उसमें इतने ज़्यादा मिसाइल बताए गए थे पाकिस्तान के पास, मैं आपको बता रहा हूँ ना मेरी बात तो सुने, इतने ज़्यादा मिसाइल बताए गए थे पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान का मिसाइल पहले ये बना, मुझे लिंक दीजिए पहले ये नहीं, बहुत पहले 3-4 साल पहले वीडियो देखी, याद तो होगा ना टीवी, कौन सा टीवी था, कौन सा चैनल था, यूट्यूब पे वीडियो देखी थी, लेकिन अब 3-4 साल पुरानी वीडियो कहाँ याद होगी, क्या नाम वीडियो याद है, चैनल नहीं याद है, जो वीडियो चैनल देखते हैं तो कंटेंट नहीं, मैं चेक कर लूँगी कहाँ इतने मिसाइल। सुने तो सही तो मिसाइल जो थे वो बढ़ते जा रही थी उनकी स्पीड, फिर उन्होंने कहा कि हमने ये बना लिया, फिर हमने बाबर बना लिया, फिर हमने गौरी बना लिया, फिर हमने सही है, फिर ये बना लिया, फिर शाहीन मिसाइल हमारा यहाँ तक जा रहा है, हमारा बाबर मिसाइल जो है यूरोप तक जा रहा है, हम अपने यहाँ से अगर मिसाइल को फायर करते हैं तो यूरोप तक हमारा मिसाइल जा सकता है, और इंडिया का आखिरी सिटी जो है वो भी हमारे कंट्रोल में आ सकता है, मतलब वो भी हमारे मिसाइल की जद में है। तो वो एक दायरा होता है ना, वो बढ़ता जा रहा था, ठीक है। तो मैंने ये सोचा था, यानी पाकिस्तान है, पाकिस्तान के आसपास जो दायरा था ना उसकी क्षमता मिसाइल की अब यहाँ तक जा सकता है, फिर हमने और तजुर्बे किए, फिर हमने ये किया, फिर और बढ़ गई, दूसरे तीसरे साल में फिर और बढ़ गई, तो आधी दुनिया तक हमारे मिसाइल जा सकते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद मेरे जहन में ये चीज़ बैठ गई थी, या मेरे जहन में ये चीज़ थी कि मिसाइल के मामले में, शायद मैंने शुरू में चैनल पे ये बात कही भी थी शायद, कि मिसाइल्स के मामले में पाकिस्तान बहुत ही ताकतवर है, कही थी ना मैंने, कमेंट पढ़े थे, गालियाँ पड़ी थी तो अगर कही थी तो फिर कमेंट में पढ़ने थे ना जवाब। तो ये है कि उस टाइम पे मेरे जहन में ये बैठ गया था, जैसे एक बच्चा होता है ना छोटा सा, 3 साल पहले मैं छोटा बच्चा था जैसे, तो एक बच्चे के जहन में जो बिठा दी जाती है ना बातें, 3-4 साल पहले छोटा, 30 साल पहले भी आप छोटे से बच्चे नहीं होंगे, सही कह रही हूँ दोस्तों, एक हद होती है मैं किस तरह बर्दाश्त करता हूँ, ये तो कैमरे के आगे इतना कर जाती हैं, कैमरे के बगैर क्या क्या करती होंगी मैं आपको क्या बताऊँ, किसी दिन नहीं बता सकते, अपने बंदे अपने किसी दिन ब्लॉग चैनल बनेगा ना तो फिर हम दे बताएंगे आपको, खुल के बताएंगे आपको, आपको पूरी फैमिली से मिलवाएंगे, आपको लंच पे डिनर पे जाएंगे, होटलों में जाएंगे, बिरयानी खाएंगे, दही बड़े खाएंगे, पानी पूरी खाएंगे, वड़ा पाव खाएंगे, और
और बहुत कुछ खाएंगे, राजमा खाएंगे, आज हम राजमा खाएंगे, आपको पता है। पाकिस्तान में कराची में एक होटल खुला है राजधानी के नाम से। राजधानी, मैंने एक ब्लॉग देखा, राजधानी होटल का नाम है। अच्छा, राजधानी। राजधानी तो जीडीपी को कहते हैं ना, राजधानी जैसे इलाका, सल्तनत, राजधानी, इलाका, हुकूमत, राजधानी। ट्रेन नहीं है राजधानी, राजधानी राजस्थान। अच्छा, मुझे लगा जीडीपी को कहते हैं राजधानी। नहीं नहीं यार, जीडीपी को नहीं कहते, अब कमेंट आने वाले हैं क्या? नहीं नहीं, तो मुझे जो लगा मैंने वो बोला ना। तो खैर ये है, तो वहाँ पर जो खाने मिले, प्रॉपर्टी। हाँ, मैंने एक वीडियो देखी जिसमें वो व्लॉग बनाया उन्होंने और खाना खा रहे। अच्छा, अंदर जाके खा, वीडियो भी बनाने भी नहीं। तो मुझे 100% पता है खाने जो होंगे वो इंडियन तर्स के होंगे, देखना पड़ेगा वो। अच्छा, वो लोग जाके व्लॉग बनाने के तो उन्हें मना कर दिया, फिर मैंने क्या किया, क्योंकि वो तो आपको पता है ना कि फिर पार्सल करवाया उन्होंने, फिर जाके खाया खुद से ही, पार्सल करके वीडियो बनाई, फिर उन्होंने घर आके टेस्ट किया कैसा है कैसा नहीं। ठीक है, तो ये कि अचानक याद आया मुझे तो मैंने बता दी। हाँ, लेकिन ये कि मिसाइल्स के हवाले से ये नॉलेज हमारी थोड़ी सी गलत साबित हुई जो पिछली थी हमारी, नहीं आपकी ना, मेरी तो नहीं थी। मतलब आप ने मुकाबला करना है कि टांगे खींचने का, सच बोलना है हमें, फैक्ट पे काम करना है। टांगे खींचने का मुकाबला है, फैक्ट पे काम, टांगे खींचने का मुकाबला है, हकीकत पे काम करना है, झूठ नहीं बोलना है किसी को। मतलब किसी के क्या बोलूँ, अभी मैं कुछ बोलूँगी फिर आप बोलेंगे गलत बोला है। खैर दोस्तों, एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी और हमारी बहुत सारी, अच्छा इसके अलावा भी हमारी बहुत सारी मसला है, नहीं इसके बड़ी हो गई काटते हैं, इसके इसके अलावा भी हमारी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट हुई है रेगुलेशन चैनल्स के। अच्छा मैं एक बात बताऊँ, मैं आप इतनी देर से इस बात को खींचे जा रहे हैं, तो मैं इसको टू द पॉइंट बात करती हूँ कि मैं जल्दी चीज़ों पे यकीन नहीं करती हूँ, और मैं उन चीज़ों पे यकीन करती हूँ जिनको मैं पहले देखती हूँ। उसके बाद आप कहते हैं ना हमारे अंदर रिसर्च की आदत नहीं है, लेकिन मेरे अंदर बहुत रिसर्च की आदत है। अगर मैंने कुछ सुन लिया ना, उसको इतना गूगल करूँगी उसके मतलब बाल की खाल निकालूँगी। तो मैंने पहले से अपना माइंड नहीं बना कर रखा था बहुत ज़्यादा, और पाकिस्तान के हवाले से ले लें या इंडिया के हवाले से ले लें, जो भी मुझे ज़्यादा पता चला है, इंडिया के हवाले से तो मुझे वीडियो के थ्रू ही पता चला है, और पाकिस्तान की भी सही अकासी मुझे बाद में हुई है। ठीक है, कि हमारे पास क्या है क्या नहीं है, हम कहाँ खड़े, और हमें खुद वीडियो देखकर हमें आइडिया हो जाता है हर वीडियो से। खैर दोस्तों, एक बहुत ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, तीन बेहतरीन दुनिया के मिसाइल्स हमें पता चल गए, बहुत बड़ी बात है। दोबारा किसी और वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।